चेक करें गाइस, अंदर की डिस्प्ले खत्म, फोल्ड 2। और इसमें हिंज की भी दिक्कत है, चेक करें, फोल्ड 2 है। बाहर की डिस्प्ले भी ख़त्म है, ब्लैंक हो चुकी है अंदर से वो। तो अपन बाहर की डिस्प्ले ही डाल के देंगे, अंदर की कस्टमर नहीं है राजी डिस्प्ले डलवाने के लिए। ये चालू नहीं है, देखिए। जिस भाई को भी फ़ोन की डिस्प्ले डलवाना है वो कांटेक्ट करें मुझसे।